अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बनाने जा रही हूँ मटन की यखनी। ये मैंने मटन लिया तकरीबन 200 ग्राम है और ये गर्दन का पार्ट है, गर्दन वाला हिस्सा लिया है मैंने। इसकी यखनी बहुत अच्छी बनती है और ये बहुत अच्छी भी होती है नज़ला ज़ुकाम खांसी वगैरह के लिए। ये बहुत अच्छी होती है गर्दन की जो गोश्त होता है गर्दन का। और कुछ ये मिसाले लिए मैंने। ये सूखा धनिया 1 टेबल स्पून, ये दालचीनी का टुकड़ा है, ये तेज़ पत्ता है, ये सौंफ है 1 टेबल स्पून, ये 2 छोटी इलायची है, ये 1 टेबल स्पून ज़ीरा है, ये 1 टेबल स्पून नमक है और ये हाफ़ टेबल स्पून हल्दी है और ये 5 लौंग हैं, ये थोड़ी सी काली मिर्चें हैं। ये सारी की सारी ये पानी मैंने लिया है तकरीबन 1.5 लीटर, इसमें डाल दूँगी। और ये गाजर ली है तकरीबन आधी, और ये अदरक का टुकड़ा है, और ये एक प्याज है, और ये हाफ़ लहसुन है। तो ये भी सारी चीज़ें मैं पानी के अंदर डाल दूँगी। ये साबित ही ऐसे डालनी है। और ये मैं अपना मटन भी डाल दूँगी इसके अंदर। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। पानी मेरा गर्म है और इसको तकरीबन 45 मिनट हमने हल्की आंच पे पकाना है। 45 मिनट बाद हम इसको देखते हैं। तकरीबन 45 से 50 मिनट हो चुके हैं और ये हमारी तैयार है यखनी। अब मैं इसमें ये 2 चम्मच मैंने पानी में कॉर्नफ्लोर ऐड किया है। अब ये इसके अंदर डाल दूँगी, अच्छे से हिला लूँगी। इससे थोड़ी सी ये थिक हो जाती है और टेस्ट भी अच्छा आता है। अब 1 चम्मच डालूँगी मैंने इसमें काली मिर्च का। इसको मिक्स कर लूँगी। इसको मिक्स करने के बाद अब मैं इसको छान लेती हूँ। ये देखिए, ये मैंने बाउल लिया है, उसके ऊपर ये रख के अब मैं ये अब छान। ये देखिए, ये हमारी यखनी तैयार हो गई है। आप ट्राई करें, बहुत टेस्टी आती है, बहुत मज़े की होती है। अगर आपको ये हमारी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।